आज हम वेंटिलेटर अलार्म्स को बहुत ईज़ी तरीके से समझेंगे। सो बेसिकली हमारा कब वेंटिलेटर अलार्म करता है, यदि प्रेशर ज़्यादा हो जाता है या फिर प्रेशर कम हो जाता है। दूसरा या तो एपनिया अलार्म आता है, तीसरा टाइडल वॉल्यूम, लो टाइडल वॉल्यूम का अलार्म आता है, चौथा हाई रेस्पिरेटरी रेट का अलार्म आता है। सो यदि आपके वेंटिलेटर में हाई प्रेशर का अलार्म आ रहा है, इसका मतलब या तो रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया है लंग में या लंग का कंप्लायंस कम हो गया है और उसमें डिस्टर्बेंस हो रहा है। कॉमन रीज़न क्या हो सकते हैं? या कि ट्यूब किंक हो गया, ट्यूब में सिक्रीशंस भर गया या पेशेंट को ब्रोंकोस्पाज़्म हो गया, पेशेंट एआरडीएस पल्मोनरी एडिमा में है। तुरंत हमें क्या करना है सॉल्यूशंस में? यदि ट्यूब में सिक्रीशन और किंक हो गया है तो सक्शन करो, ट्यूब को सीधा कर दो, ऑस्कल्टेट करो कि कोई ब्रोंकोस्पाज़म है कि नहीं एंड रूल आउट करो न्यूमोथोरेक्स। यदि लो प्रेशर अलार्म आ रहा है इसका मतलब या तो टाइडल वॉल्यूम पूरा जो है वो डिलीवर नहीं हो रहा है, टाइडल वॉल्यूम लीक हो रहा है। क्यों हो सकता है? क्यों होता है ऐसा? इसके कॉमन कॉजेज़ क्या होते हैं कि सर्किट डिस्कनेक्ट हो गया है, कफ लीक हो रहा हो या फिर पेशेंट एक्सीडेंटली एक्सटुबेट हो गया हो। कैसे उसको ठीक करना है? सबसे पहले वन एंड से दूसरे एंड तक चेक करते हैं। सो वील स्टार्ट विद द आइदर पेशेंट एंड और वेंटिलेटर एंड। सो इस एंड में सर्किट में लीक है कहीं की, ये सारा चेक करो। एपनिया अलार्म है मतलब कि पेशेंट का स्पॉन्टेनियस ब्रीथ नहीं है तो वो एपनिया अलार्म आता है। ओवन सेडेशन, सीएनएस डिप्रेशन, न्यूरोमस्कुलर वीकनेस, इन सब की वजह से एपनिया अलार्म आता है। क्या करना है? आपने सीपैप पे रखा हुआ पेशेंट का एपनिया अलार्म आ रहा है तो पेशेंट को स्टिमुलेट करना है, सेडेशन चेक करना है, सेडेशन ज़्यादा है तो उसको कम करना है। लो टाइडल वॉल्यूम में अलार्म कब आता है? यदि पूरा टाइडल वॉल्यूम जितना हमने सेट किया है वो डिलीवर नहीं हो रहा है, कहीं भी लीक है, तो वो लो टाइडल वॉल्यूम का अलार्म आएगा। वो कब होता है? लीक मोस्ट कॉमन कॉज़ होता है लो टाइडल वॉल्यूम का, पुअर कंप्लायंस हो सकता है एआरडीएस में या फिर पेशेंट्स फटीग हो गया हो या कोई सर्किट का इश्यू है। तो हमें क्या करना है? ये लीक को सारे को चेक करना है। हाई रेस्पिरेटरी रेट अलार्म कब आता है? जब पेशेंट टैक्यप्निक हो गया हो, जाग गया हो या पेन में हो या बहुत डिस्ट्रेस में हो, तो ये सारी चीज़ों में पेशेंट को अपना हाई रेस्पिरेटरी रेट का अलार्म आता है। इसमें क्या करना है कि पहले ये सारे यदि कॉजेज़ है तो उसको हमको ट्रीट करना है, एबीजी देखना और वेंटिलेटर सेटिंग को एडजस्ट करना है। सो ऐसे ही वीडियो के लिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। थैंक यू।